मॉर्निंग डियर स्टूडेंट्स, ये आपकी क्लास यूकेजी की हिंदी मीडियम की इंग्लिश की बुक है स्काईलार्क। तो जो आप लोगों का ये फर्स्ट चैप्टर उसके 5 पार्ट्स दिए गए हैं और 5 ही पैराग्राफ है। तो आज हम आप लोगों का इसका नेक्स्ट पैराग्राफ है, सेकंड पैराग्राफ साउंड ऑफ वावेल ई के बारे में आप लोगों को रीड कराएंगे। उसके बारे में बताएंगे कि कौन कौन से वर्ड्स होते हैं जो साउंड ऑफ वावेल ई होते हैं और उससे आप लोग अच्छे से रीड कर सकते हैं एंड समझ सकते हैं देखकर। तो चले देखते हैं। यहाँ पे आप लोगों को यहाँ वर्ड्स दिए गए और इनमें सब में ई जितना जहाँ जहाँ राइट है वो रेड पेन से राइट है, जिससे आप लोगों को इसे रीड करने में कोई प्रॉब्लम ना हो और इसे समझने में। जहाँ पे रेड पेन से राइट होगा ई किसी वर्ड्स में, इस मतलब पैराग्राफ में, तो आप समझ लीजिएगा कि ये आपका साउंड ऑफ वावेल ई है। इस वजह से आप लोगों को बताया गया है कि आप लोग इसे देख के समझे। हैन, HEN, हैन मीन्स मुर्गी। TEN, टेन मीन्स 10। MEN, मैन मीन्स आदमी। DEN, डेन मीन्स गुफा। NET, नेट मीन्स जाल। BELL, बेल मीन्स घंटी। BED, बेड मीन्स बेड। WELL, वेल मीन्स कुआं। तो आप लोगों को सारे वर्ड्स में ई आप लोगों को दिख रहा है, बट प्रीवियस वीडियो में जो हमने रीड कराया था उसमें आप लोगों ने साउंड ऑफ वावेल ए के बारे में पढ़ा था। तो वहाँ पे इस पैराग्राफ पे आप लोगों को सारे रेड पेन से जो राइट हुए हैं उसमें आप लोगों को ए राइट दिख रहा था। आप यहाँ देख सकते हैं TAP, टैप। इसमें ए जो है वो रेड पेन से राइट हुआ, क्योंकि इसमें टी को भी आप टी यहाँ राइट हो सकता था रेड पेन से ना, बट इस वजह से आप लोगों को राइट करके दिखाया गया कि आप लोग इसे समझें और कि ये साउंड ऑफ वावेल ए है, इस वजह से ये रेड पेन से, अलग पेन से राइट किया गया है। तो वैसे ही जितने भी साउंड ऑफ वावेल ई यहाँ है उसे अलग पेन से राइट करा गया है, जिससे आप लोग इसे अच्छे से समझ के पढ़ सकें, रीड कर सकें। हैन मीन्स मुर्गी। टेन मीन्स 10। मैन मीन्स आदमी। डेन मीन्स गुफा। नेट मीन्स जाल। बेल मीन्स घंटी। बेड मीन्स बिस्तर। वेल मीन्स कुआं। रीड सम मोर वर्ड्स, मतलब कि यहाँ रीड करने हैं कुछ और वर्ड्स को रीड करने हैं। चले देखते हैं। BEN, बेन। PEN, पेन। FEN, फैन। KEN, कैन। GEN, जेन। JET, जेट। PET, पेट। VET, वेट। WET, वेट। GET, गेट। TED, टेड। RED, रेड। WED, वेड। FED, फेड। LED, लेड। SELL, सेल। CELL, सेल। TELL, टेल। FELL, फेल। HELL, हेल। चले अगेन इसे रिपीट करना है। बेन, पेन। फैन, कैन। जेन, जेट। पेट। वेट, गेट। टेड, रेड। वेड, फेड। लेड, सेल। टेल, फेल, हेल। ए हैन इज ऑन ए बेड, मतलब यहाँ पे दिखाया गया ए मिस एक, हैन मिस मुर्गी, इज मिस है, ऑन मिस पर, ए मिस एक, बेड मिस बिस्तर पर। एक बिस्तर पर एक मुर्गी है। तो इसे ऐसे ही रीड करना है एंड लर्न भी करना है, इसे राइट भी करना है। यहाँ से लेके यहाँ तक आप अपनी कॉपी पर, जो आपकी फेयर कॉपी होगी उस पर इसे राइट भी करना है। तो इतना आप लोग लर्न करें, राइट करें।